तो गाइस अभी हम लोग कुछ इमोजी से बर्ड्स के नाम गेस करने वाले हैं। अगर आपको ये इमोजी देखकर कुछ भी समझ में आ रहा है, अगर आ रहा है तो स्क्रीन पे डबल टैप करके वीडियो को लाइक कर दो। लगता है सबने लाइक कर दिया है, क्योंकि ये है टू और ये है कैन, तो मिलाने में बन जाएगा टू कैन। एंड आपको ये इमोजी देखकर कुछ भी समझ में आ रहा है, अगर आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। लगता है सबने सब्सक्राइब कर दिया है, क्योंकि ये है पेन और ये है क्वीन, तो मिलाने में बन जाएगा पेंगुइन। एंड आप लोग ये इमोजी को अच्छे से देख लो और मुझे कमेंट में बताओ कि इसका आंसर क्या होगा।